हेलो, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हमने अपने कंप्यूटर को पूरा खोल दिया है और कंप्यूटर में थोड़े मसले आ गए थे, तो आज हमने खोल के आज इसको पूरा रिपेयर करने का फ़ैसला किया है। मैंने अपने सारे सामान को निकाल दिया है। मेरा ये रहा मदरबोर्ड है और ये पावर सप्लाई, ये दोनों हार्ड डिस्क हैं। ये भी हार्ड डिस्क है, ये भी हार्ड डिस्क है। ये प्रोसेसर है, इट्स अ प्रोसेसर, और ये कवर है। बाकी ये रैम है, मेरे पास 2 रैम पड़े हुए हैं, मेरे पास रैम भी है और एक फ़ैन है। इन सारी चीज़ों को आपने निकाल तो लिया है। अब हमें ऐसे फटाफट जल्दी जल्दी फ़िट कर लेना है। इसे साफ़ करके, अच्छी तरीके से साफ़ करके, फ़िट करके चेक करना है कि ये ऑन होता है कि नहीं ऑन होता है। तो बॉस, ये है हमने अपने सीपीयू को खोल के इसके अंदर से सारे पार्ट्स इसके हमने निकाल दिए हैं, सारे पार्ट्स अलग कर दिए हैं। आपको मैं आज पूरे डिटेल से आज इसको मैं पूरे फिट करना सिखाऊंगा। और तो सबसे पहले मैं अपने मदरबोर्ड को उठा लिया हूँ और सबसे पहले इसे जल्दी से साफ़ कर लेते हैं ताकि हम इसे फिट कर सकें। और इसके अंदर से जो चीज़ें हैं उसे फिट करके हम चेक करते हैं क्या अब ये ऑन होता है कि नहीं ऑन होता है, क्योंकि याद से इसके इस साइड पे गोल्डन साइड में आपने अच्छे तरीके से रेस करना है। ये देखें इस तरीके से, और याद रहे कि इसके ऊपर के जो आईसी है, आईसी वगैरह है, इस पर रेज़र ना लगे क्योंकि फिर वो कमज़ोर हो जाएगा, फ़ायदा कुछ नहीं होगा। ये मेरे पास DDR2 का 2 GB रैम का 2 GB रैम है और इसको मैं साफ़ कर रहा हूँ बिल्कुल एहतियात से, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं इसमें। अब इससे ये हुआ है कि इसके ऊपर जो कार्बन आए वो सारे साफ़ हो गए होंगे। एक हमारा रैम साफ़ हो चुका है, ये हमारे पास दूसरा रैम भी एक पड़ा हुआ है, इसे भी साफ़ कर लेते हैं फटाफट। बाकी हमारा प्रोसेसर भी है, अभी हम प्रोसेसर को भी साफ़ करेंगे और प्रोसेसर को भी साफ़ करना ज़रूरी है क्योंकि उसमें भी कार्बन आ जाते हैं। तो अब यार रैम को उठा के साइड में रखो। ये है हमारे पास प्रोसेसर, हमारा प्रोसेसर। अब हम इसे साफ़ करेंगे। यार इसमें भी बहुत ध्यान से आपको काम करना पड़ेगा क्योंकि इसमें जो वो सब हैं आईसी वगैरह, वो भी बहुत नाजुक हैं यार इसमें भी। तो सबसे पहले अपने रेज़र ले लेना है और इसके साइड साइड में बिल्कुल आराम से रेस करना है। ये हमारा प्रोसेसर का कवर है, जो ऊपर कवर लगा रहता है हीटसिंक के तौर पे। इसे भी हम फटाफट साफ़ कर लेते हैं अपने ब्रश की मदद से। तो यार ये भी हमारा साफ़ हो चुका है, इसे ही हम साइड उठा के रख देते हैं। ये हमारे पास हार्ड डिस्क है और हार्ड डिस्क में कोई इतनी ज़्यादा सफाई करने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन मैं फिर भी जो इसके स्लॉट्स हैं इसको मैं अच्छी तरीके से साफ़ कर लेता हूँ ब्रश की मदद से ही, लेकिन इसे साफ़ कर लेते हैं। और ये हमारी एक हार्ड डिस्क हो गई, ये हमारी दूसरी हार्ड डिस्क है, इसे भी साफ़ कर लें। ये हमारी दूसरी हार्ड डिस्क भी हो गई। ये है हमारे पास पावर सप्लाई, ये कहते हैं पावर सप्लाई, इट्स अ पावर सप्लाई। ये HP का अपना पावर सप्लाई है
तो ये इसे तो कोई साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे इसमें सिर्फ आप कपड़े मार लो वो अच्छा है, क्योंकि गंदगी होती है ना यार, वो हट जाए ज़्यादा अच्छा है, ना हटे तो फिर वो बेकार हो जाती है। तो बेहतर है कि हम इसे गंदगी हटा ही देते हैं इससे। तो यार अभी मुझे दूर से एक चीज़ नज़र आई अपने मदरबोर्ड में कि इसके प्रोसेसर के स्लॉट्स में कुछ कचरे आए हुए हैं यार, और मैं इसे साफ़ करना बिल्कुल ही भूल चुका था। मैंने अभी इसे देखा तो मुझे याद आया कि पहले यार इसको भी साफ़ कर लेते हैं, क्योंकि इसको साफ़ करना बहुत, जितना आसान दिखता है उतना आसान है नहीं, क्योंकि इसके बीच में कुछ बहुत बारीक से कार्बन्स होते हैं, और जो पिंस होती हैं अगर वो टेढ़ी हो जाए तो यार बहुत नुकसान हो सकता है। इसके पिंस बहुत ज़्यादा, ये देखें, ये जो पिंस हैं इसको कहते हैं पिंस, और यार ये इसमें कार्बन्स आ जाते हैं कभी कभी, ये देखें। इससे आप ब्रश की मदद से हल्के हल्के साफ़ कर सकते हैं इसमें, क्योंकि कार्बन्स आते हैं। तो मुझे एक चीज़ की और ज़रूरत है, और चिमटा, यार चिमटे को उठा लो। तो अब मैंने इसे भी साफ़ कर लिया है। तो यार ये भी साफ़ हो चुका है, और हमारा पावर सप्लाई भी साफ़ हो गई है। बाकी अब जो छोटी मोटी चीज़ें हैं, जैसे कि ये फ़ैन हो गए, फ़ैन में भी बहुत गंदगी आ जाती है यार, आपको पता ही होगा कि ये फ़ैन हर वक्त चल रहा होता है। साफ़ हो चुका है, और अब इसके बाद ये हमारा होता है CD रोम। इसे CD रोम कहते हैं। इसमें कोई ज़्यादा साफ़ सफाई करने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि ये साफ़ ही रहता है, हर वक्त साफ़ होता है। तो इसे टेम्पोररी से सिर्फ़ और सिर्फ कपड़े से आप साफ़ कर लें, तो इसके ऊपर की जो डस्ट है वो हट जाता है, और इसमें कोई ऐसे ज़्यादा इफेक्ट भी नहीं होता। और ये चीज़ यार सबसे ज़्यादा सिक्योर है, और ना ये ख़राब होती है ना कुछ होती है, ये बड़ी अच्छी चीज़ है। बाकी यार ये हमारे राउटर वगैरह सब कुछ हमारे सामने ही पड़ा हुआ है आज, क्योंकि यार पूरा रूम फैला हुआ था, और मुझे आज वीडियो बनानी थी कुछ भी करके, क्योंकि आज CPU खोल दिया था, तो आज तो वीडियो बन गई यार। तो अब जल्दी से चलते हैं मदरबोर्ड की तरफ, CPU की तरफ, और CPU की गंदगी को अब हम साफ़ करने लगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यार सारी चीज़ों को साइड करते हैं। हमारा आ गया है CPU, और CPU को साफ़ करने के लिए तो जो आप लोगों को भी दिखाना है, आप लोगों को दिखाना है तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि यार ये CPU का हमारे पास अभी ये हालत है, और जिसके अभी आगे से मैं ये सारी चीज़ों को हटा दूँगा तो और गंदा लगेगा। चलो मैं हटाना शुरू करता हूँ अब इसे। तो बेसिकली यहाँ पे एक क्लिप होता है जो ऊपर की साइड उठाना होगा आपको, ऐसे करके ऊपर की साइड उठा के बाहर पुश करना है, और नीचे वाली क्लिप को नीचे की साइड पुश कर देना है। और एक इस साइड क्लिप होगा आपका, ये देखें, ये एक ही साइड क्लिप है, इसे आप ऊपर की साइड पुश कर दें, ये निकल जाएगा। बाकी आप इसे आराम से ऐसे करें और यहाँ से ऐसे करके निकाल दें, ये अलग है, ये आपका अलग हो गया। और आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे कितनी डस्ट है, तो इससे भी हम फटाफट जल्दी से साफ़ कर लेते हैं।
हैं। तो अंदर के हिस्से के लिए मेरे पास एक कपड़ा है जिसकी मदद से हम अंदर के हिस्से को साफ़ कर देते हैं। ये देखिए यार, ये बहुत इसे से फंगस से ऐसे करके साफ़ करना है यार। याद रहे कि कोई चीज़ें आपकी आगे पीछे ना हो, वरना फिर बाद में आपको ही मसला होना है बॉस। क्योंकि कोई भी चीज़ आगे पीछे हो जाती है तो यार बहुत मसला होता है। क्योंकि कुछ पुराने मॉडल्स होते हैं कंप्यूटर के जिसके पार्ट्स अब मिलते भी नहीं हैं। तो ये तो हमारे पास पुराना मॉडल पड़ा हुआ था, मैंने आज इसे बनाया है। ये है भी कोड टू, लेकिन आज हमने इसे बना दिया है। आज इसे हम रिपेयर कर रहे हैं। इंशाल्लाह अपग्रेडेशन की तरफ ज़रूर आएंगे और इससे अपग्रेड चीज़ों को। तो यार आप देख सकते हो कि अब मैंने इसको पूरा निकाल दिया है और पूरा निकाल के अब मैं दोबारा से साफ़ कर रहा हूँ इसको, और इसकी सारी चीज़ों को निकाल दिया है। अब मैं इसको साफ़ करूँगा और फिर एक एक करके इसके अंदर सारी चीज़ों को फिट करेंगे। हमारा जो केस है इसे फिट करेंगे। तो यार याद रहे कि इसे आपने फर्स्ट एरिया से ऐसे करके, बल्कि सॉरी यार, मैंने सीडी रोम को तो फिट करना है, लेकिन केस को फिट करने से पहले हमें सीडी रोम को फिट करना पड़ेगा। अगर हम ये नहीं करेंगे तो हमें केस को दोबारा खोलना पड़ेगा। ये याद रहे कि सीडी रोम को अच्छी तरीके से साफ़ करके आपने केस के अंदर फिट करना है। ये हमारा सीडी रोम जा चुका था, ये चले गया, ये फिट हो गया। अब हमारी बारी है इसको फिट करने। तो भाई हमारा केस हो चुका है फिट और इसके अंदर सीडी रोम भी हो गई है फिट। अब हमारी बारी है अपने मदरबोर्ड को फिट करने की। तो मदरबोर्ड को फिट करते हैं। मदरबोर्ड को फिट करने से पहले मैं यार, ये मेरे पे एक फ़ैन है, इसको मैंने खोल दिया था, तो मैं इसे भी थोड़ा साफ़ करके फिट कर लेता हूँ। इसे खोलना कोई मुश्किल बात नहीं है, जैसे इसको फिट करेंगे उसी तरीके से इसे खोलेंगे।
बारी है मदरबोर्ड को फिट करने की। तो इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो यह तो हमारा फिट हो चुका है। अब हमारी बारी है सारे नट्स को फिट करने की, और हम धीरे धीरे सारे नट्स को फिट करेंगे। और मैं थी वीडियो को भी फास्ट मोड पे करता हूँ। यार हमारा स्क्रू ड्राइवर किधर है? चलो मिल गया यार। और इसे यहाँ पे ये जो 4 नट की जगह जो मैंने छोड़े, ये है हमारे प्रोसेसर का कवर जो हमारे पास ये रहा। ये प्रोसेसर के चारों साइड ये 4 नट्स हैं जो इधर फिट होंगे। तो ये ऐसे, तो यार याद रहे कि आपको इसके भी जगह आपको छोड़ने पड़ेंगे। और मैंने जहाँ जहाँ नट को फिट किया है वहाँ को पहले मैंने कुल आराम से फिट किया है। इससे ये होगा, आप एक तो अगर ये होता है कि आपका नट आगे पीछे होता है, तो आप अगर उस साइड से टाइट फिट कर दें तो फिर ये मदरबोर्ड हिलने का चांसेस कम हो जाता है और फिर सही फिट होती नहीं है। तो बेहतर है कि आप पहले सबको लूज़ फिट करके एक जगह, फिर उसके बाद आप स्क्रू ड्राइवर से। तो ये हमारा हो गया। अब बारी है प्रोसेसर को लगाने की। ये हमारे पास प्रोसेसर है। प्रोसेसर को लगाने का कोई ज़्यादा मसले वाली बात नहीं है। ये देखेंगे प्रोसेसर के साइड में 2 किस्म के एक अलग से जगह दी गई हुई होती है जो आपको बताता है कि ये इस साइड से फिट होगा। आपने सबसे पहले इस लॉक को, ये अंदर की साइड होगा, ऐसे लॉक हुआ होगा, तो आपने इसको दबा के बाहर की साइड निकालना है बिल्कुल प्यार से, और इसे फिर इसको ऊपर की साइड उठा लेना है। और फिर ये इस लॉक को आपने इस साइड से ऊपर उठा लेना है। बाकी जो हमारी ये 2 लॉक हैं, आपको इसको ऐसे पकड़ना है और इसको इस साइड से ये 2 लॉक के साइड पे रख देना है। देखिए ये दोनों लॉक यहाँ पे फिट हो चुके हैं अच्छी तरीके से, ताकि आपको पता चल गया अब ये फिट हो गया यार हमारा। फिर आपने इस लॉक को ऐसे रखना है और इसे ज़ोर से दबा देना है अंदर। ये अब हमारा प्रोसेसर फिट हो चुका है यार। इसमें कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं थी। बाकी ये है हमारा एक प्रोसेसर का कवर। अब हम इसे फिट करेंगे। ये हमारी अच्छे तरीके से फिट हो चुका है। इसके बाद हम इसको फिट करेंगे। ये देखें, ये है ना, अब इसे हम फिट करेंगे। तो इसे तो सबसे पहले आपने इसको ऐसे करके लगाना है, ऐसे वैसे करके दबा देना है। ये हमारा लग चुका, ये हमारा लग चुका और ये ऐसे दब गया। एक हमारा फिट हो चुका है। इस तरीके से अब हम सारे फिट करेंगे। स्टॉप करो, ओपन करो। चलो भाई, ये तो हमारा फिट हो चुका है।
देखो फिट करने के बाद इसको उठाना है और ऊपर की साइड पुश कर देना है। सही है, ये एरो बना हुआ है, इसको ऊपर की साइड पुश करना है। अब हमारा काम है पावर सप्लाई को फिट करना। ये देखो यार, ये जो तार है ना, इसके तारों को भी मैं फिट कर लेता हूँ हाथ के हाथ से भी फिट कर। या इससे पहले मैं पावर सप्लाई को फिट करने से पहले मैं अपने एक मेन चीज़ को फिट कर लूँ, फ़ैन। इसको फिट करना भाई बहुत मुश्किल होता है क्योंकि इसके नट्स बहुत हाईली किस्म के नट होते हैं। ये देखो नट, ये देखो इसके, ये नट मुझे बहुत बेकार लगते हैं कसम से। इसमें अगर ये नट ही अब अंदर की तरफ आ जाओ। ये देखें, ये इसका ब्राउन कलर का हमारे पास इसका तार है, ये फ़ैन का तार है। ये देखो फ़ैन का तार है। अब इसे हमें फिट कहाँ करना है, इधर आओ अंदर। ये ब्राउन कलर का एक स्लॉट है जहाँ पे ये हमारा ब्राउन कलर का तार फिट होगा। तो ये देखें, इसकी साइड 2 लॉक दिया हुआ है और उसकी साइड भी 2 लॉक दिया हुआ है। तो आपने ये वाली साइड को पीछे रखते हुए, ये वाली साइड को पीछे रखते हुए इस वजह से फिट कर दिया। सिंपल है यार, फिट कर दिया, कोई इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं थी। हमारा फ़ैन हो चुका है फिट। अब हमें फिट करना है हमारा प्यारा सा पावर सप्लाई। वैसे है तो ये बहुत ड्रॉम। चलो, तो ये देखो, पहले इसको पावर सप्लाई को अंदर ले जाके ऐसे रख दो और फिर इसे ऐसे रखना, इस साइड से रख के इसको दबाते हुए आगे पुश कर दो। अब ये हमारा, ये तो पुश हो चुका है और ये अंदर आ चुका है। अब ये होगा हमारा बाकी का काम। इधर से आपने सिंपली चारों नट को ऐसे निकालना है। सबसे मेन मराहिल हमारे शुरू हो चुके हैं, पावर सप्लाई को फिट करना। ये देखो, ये पावर सप्लाई का मेन पावर का केबल है। इसकी साइड एक हुक है, ये देखें ये हुक है। और इस पावर सप्लाई को फिट करना है आपने इधर, जहाँ पे एक हुक भी दिया हुआ है। ये देखें ये हुक है, इसे इस साइड ऐसे करके सीधा से अंदर के साइड दबाना है। अच्छी तरीके से देना यार, ताकि कोई मसला ना है। ये देखो, ये दब चुका है, ये हिल रहा है, अब ये निकलेगा नहीं। ये भी पावर के लिए होता है, ये डेटा के लिए होता है। तो ये देखो, ये निकाला हमने इसे, और इधर ये 4 बॉक्सेस है और इसके आगे भी एक हुक है। आपको इसको भी ऐसे सीधा करके इसे यहाँ पे फिट कर देना है। ये भी हमारा हो चुका है फिट। अब आ जाते हैं इधर। अब ये जो हमारा है, ये तार है हमारा CD रोम का। CD रोम को हम फिट कर देते हैं। यहाँ पे CD रोम के 2 तार दिए हुए हैं ताकि आप 2 CD रोम को फिट कर सकें, लेकिन हमारे पास तो एक ही CD रोम है। हम एक CD रोम को फिट करेंगे। देखो, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं थी, ये मेरा फिट हो चुका है। और अब बारी है, ये हार्ड डिस्क का तार है। हार्ड डिस्क के तार को फिट करने से पहले मैं सारे बटन्स और फैंस वगैरह के तारों को फिट कर दूं। बटन्स और फैंस वगैरह के तारों को मैं फिट कर दूं। पहले इसको फिट कर लेते हैं। इधर आओ, ये ब्लू कलर का स्लॉट है। आपने इसको, ये देखो यहाँ पे आओ, यहाँ पे एक ब्लू कलर का स्लॉट है, इसको इसी जगह पे ले जाके इसे फिट करना है बड़ी आसानी तरीके से।
ये देखो एक जगह इसकी खाली है और यहाँ में भी एक पिन नहीं है। तो सिंपल है यार, आपने बिल्कुल आराम से इसे ले जाके ऐसे देखते हुए, या याद रहे कि कोई पिन टेढ़ी ना हो, क्योंकि कोई भी पिन टेढ़ी होगी तो फिर इसका मसला आपको ही होगा। आप आराम से देखते हुए, कोई जल्दबाजी से काम नहीं करना, आराम से देखते हुए काम करना। ये हमारा येलो कलर का स्लॉट था, इसको भी मैंने येलो कलर के स्लॉट में फिट कर दिया। बाकी ये हमारा फ़ैन का स्लॉट है, अब इसे भी हम फ़ैन का स्लॉट है, अब इसे फिट कर देते हैं। इधर फैन का स्लॉट, हम इसे फिट कर देते हैं फटाफट से। ये हमारा फिट हो गया। अब बारी है इस स्लॉट को फिट करने की। तो ये देखो, ये वाइट कलर का स्लॉट है और इसके पीछे एक वाइट कलर का स्लॉट है। ये देखो, आपको नज़र आ रहा है ये वाइट कलर स्लॉट, ये वाइट कलर का स्लॉट है और आपने इसको इस जगह पे ले जाके फिट कर देना है। ये क्योंकि छोटा स्लॉट है यार, मुझे खुद नज़र नहीं आ रहा है क्योंकि मेरी आई साइड वीक है। ये हमारा ये भी फिट हो चुका है, ठीक है। अब बारी है इस कवर को साफ़ करने की। साफ़ करके इसे भी फटाफट लगा देते हैं, फिर हम हार्ड डिस्क वगैरह के तार की तरफ आ जाएंगे। अब हम इसे फिट कर रहे हैं, इसमें भी कोई रॉकेट साइंस नहीं है यार। इस तरफ काम कर रहा हूँ, उस तरफ दिखाओगे ना। ओहो, तो बॉस ये हमारा फिट नहीं हुआ बिकॉज कि हमने इसके कवर को सही से फिट नहीं किया, तो हमें इसको दोबारा से इसको इस साइड से खोलना पड़ेगा। हमने इसको अब फिट कर दिया। अब बारी है इसकी। यार छोटी छोटी गलती भी ना तो परेशान कर देगी। चलो ये भी फिट हो गया, ये भी फिट हो गया। बहुत कुछ है। ये भी हमारा फिट हो चुका है। इसके बाद हम करते हैं अपना हार्ड डिस्क को फिट, तो उसके बाद रैम को फिट करेंगे। हार्ड डिस्क को फिट करने करना कोई उसमें मुश्किल बात नहीं है। जहाँ पे आपका हार्ड डिस्क का स्लॉट है, आपको उसको ले जाके वहाँ रख देना है। सिंपल, दो हार्ड डिस्क है, मैंने दोनों हार्ड डिस्क को किया, ले जाके यहाँ पे किया। एक साइड ये पावर केबल है, देख लो इधर, ये पावर केबल होता है, इसको पावर केबल कहते हैं। और जो ये हमारा होता है वो साटा केबल होता है। एक दूसरा केबल दिखा देता हूँ मैं आपको, वो हमारा साटा केबल होगा। वो केबल कहाँ है? एक तो यार साइज सारे सामान हमारे आगे पीछे फैले हैं। ये देखो, ये साटा केबल है, ऐसे ही एक और है। ये देखो, ये दोनों साटा केबल है। जल्दी से पावर केबल को फिट करते हैं। एक हमारा CD रोम पे भी साटा केबल फिट होगा। ये देखो, ये जो CD रोम का होगा, बस जो CD रोम का जो होगा उसको आपने ये ऑरेंज वाले स्लॉट में ले जाके फिट करना है।
और ले जाके डायरेक्ट और इन CD रोम पे इस SATA केबल को बिल्कुल आराम से फिट कर देना है, ठीक है। अब जो हमारे पास हार्ड डिस्क का होगा उसे अपने ब्लू वाले स्लॉट पे, जो डार्क ब्लू है, इसमें ले जाके फिट करना है। फिट करने के बाद जो आपके मेन हार्ड डिस्क है उसमें आपको फिट कर देना है, सिंपल, जैसे इधर। ये भी हमारा हो गया फिट। अब बारी है इसे चेक करने की, हमारा मेहनत रंग लाता है कि नहीं लाता, इसे हम अब चेक करेंगे। यार मेन चीज़ तो मैं भूल ही गया, रैम्स। अब रैम्स को फिट कर लेते हैं फटाफट। ये देखो, एक साइड इसकी छोटी होगी और एक साइड इसकी बड़ी होगी। ये बड़ी है और ये छोटी है, तो आपको ये देखते हुए समझ में आ जाएगा। और ये देखो, आपने इसको ऐसे ले आके रखना है और ये देखो, ये बिल्कुल आराम से, ऐसे नहीं, ये ऐसे रखा है, ऐसे रखना है और आपने सिर्फ इसे आराम से दोनों साइड से लगा दिया, फिर दोनों साइड से पुश कर दो जब तक कि लॉक अंदर ना चले जाए, जब तक इसको पुश करते रहना, ठीक है। ये पुश हो गया हमारा दूसरा रैम, और इसे भी ऐसे जल्दी से फिट कर लेते हैं। देखो, अब ये लॉक आगे की तरफ फिट हो गए, ये भी फिट हो गया, ये भी फिट हो गया, दोनों साइड के फिट हो गए। अब बारी है इसे चेक करने की, ये सबसे मेन बारी है। अब मैं अपने सारे सामान को हटा देता हूँ। बाकी अब हम इसे ऑन करेंगे। टॉर्च दिखाना जाएगा, स्टार्ट वाला, इसको ऑफ करो। तो यार अब हमें इसमें पावर और VG अब हम लगा देते हैं। अब देखते हैं कि ऑन होता है नहीं ऑन होता है, बस इसमें। तो यार ये हमारा ऑन हो चुका है। LCD की तरफ ले आओ। ये देखो, LCD भी हमारी अब ऑन हो चुकी है। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये हमारा ऑन हो चुका है यार। ये अब हमारी मेहनत रंग ले आई है यार। तो थैंक यू हमारी इस वीडियो को देखने का। और अगर आपको ऐसी बहुत सी वीडियोस चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जो लोग इस चैनल पे अभी पहली मर्तबा आए हैं उन लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी बहुत सी वीडियोस का इंतज़ार करें।